मैं इधर ट्रैक्टर का पेड़ लगाता हूँ और मैं यह कार का पेड़ लगाता हूँ और मैं तो इधर जेसीबी का पेड़ लगाऊंगा। मैं मेरा पौधों पे पानी डालता हूँ। मैं भी मेरा पौधों पे पानी दूंगा और मैं भी मेरा पौधों पे पानी दे देता हूँ। अरे वाह, देखो देखो, मेरा ट्रैक्टर का पेड़ में बहुत सारा ट्रैक्टर उगा है। और देखो दोस्तों, मेरा कार का पेड़ में भी तो बहुत सारा कार उगा है। लेकिन ये क्या हुआ, मेरा जेसीबी का पेड़ में तो उगा ही नहीं। राहुल, जब सब लोग लाइक सब्सक्राइब करेगा तभी तेरा जेसीबी का पेड़ उगेगा।